आँखों में पानी एलर्जी सी हो रही है मेरा, तो इस करके मैं सैटरडे संडे नहीं आऊँगा। यहाँ बच्चे खड़े हैं जी, अरे हैं 2 एनर्जी बार्स। हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल यार। मेरी गाड़ी में पेट कर गई सीढ़िया, या देखो। खैर कोई नहीं, आज आप चलेंगे इस रास्ते से क्योंकि मैंने जाना है मार्केट में। यार वो ले कहानी है मैंने विक्स टाइप की गोलियाँ, तो इस करके मैं मार्केट जा रहा हूँ और दिखाऊंगा मेरे ते पुलिस ने कहाँ रोका था। पेडे पुडे सारे काट दिए ना। क्या हाल चाल और सुना दो, क्या हाल चल था रहे यार। मैं 2-3 दिन तक वीडियो नहीं पा रहा था क्योंकि मैं हो रहा था बीमार, और मैं घर से बाहर निकलता नहीं सैटरडे संडे क्योंकि मौसम खराब हो रहा था। और बीमार होने करके जब बाहर निकलूँ तो छींका लगा और आंखों में तो पानी एलर्जी सी हो रही है मेरा, तो इस करके मैं सैटरडे संडे घर नहीं रहूँ। यहाँ 2-3 दिन हो गए, 2-3 बार सैटरडे संडे हो गए मतलब। फिलहाल तो अब चल रहे हैं काम की ओर, काम से घर की ओर। समय हो गया 5:30। अब तो मौसम भी बढ़िया हो रहा है, मौसम भी जारी हो रहा है जारी, बारिश का मौसम हो रहा है। क्या बात है जी। बारिश दोपहर से कल की तो पूरी दिन की बारिश बता रखी है। बाकी राम बताओ कल की कल देखेंगे। आज मैं आया 3 दिनों बाद काम पर, भाई साहब थक गया शरीर। आज हमारी फैक्ट्री में 5 बंदे नहीं आए थे। ओह, 5 बंदे एब्सेंट थे आज। चलो कोई नहीं, कल को कल देखेंगे कितने होंगे। यहाँ बच्चे खड़े हैं जी, गेम गूम जाने वास्ते। ग्राउंड है ना फुटबॉल का, गेम खेलने वास्ते खड़े हैं शायद, गेम पा जाने वास्ते, ग्राउंड में जाने वास्ते वेट कर रहे हैं कि वो भाई साहब जा रहा है ग्राउंड की ओर और आप जा रहे हैं घर की ओर। यहाँ स्टूडेंट है भाई साहब, बच्चे हैं स्कूल वाले, बढ़िया गेम करनी चाहिए कोई ना कोई। हमारे टाइम मन तो नहीं करी, हम तो है ही नहीं थे ऐसे भाई गेम ही कर सका। खैर बढ़िया, गेम करनी चाहिए कोई ना कोई, एक्सरसाइज होनी चाहिए, शरीर फिट रहना चाहिए। ओ भाई साहब स्विफ्ट है तेरे रानी, आज तो बत्ती लाल है भाई साहब, बत्ती रेड बत्ती रेड ओ गिरा हरी ग्रीन होगी भाई साहब, मौज होगी मौज। चलो चलते हैं, लेते हैं खींच का गया आराम से चलेंगे। कोई जल्दी नहीं है अपने को। ले भाई यो रेड चढ़ का मेरे तो पुलिस वाले ने रोके था यहाँ। 1 मिनट बस, आज तो नहीं खड़े ना, आज नहीं खड़े। यहाँ रोके थे भाई सब मेरे तो पुलिस वाले ने, यहाँ स्टॉप का निशान मिल रहा था, वहाँ पे रोका था मुझे पुलिस वालों ने। और अब हम चलते हैं मार्केट की ओर, लेते हैं कैंडीज विक्स टाइप। चलो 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 चलो, क्योंकि रात को दिक्कत रहती है, खांसी होती रहती है, कफ कफ होती रहती है गाइस। ले भाई आ गया अपन मार्केट, गाड़ी करते हैं बंद और चलते हैं लेकर आओ सामान। कोई गनबर का लग रहा है तो मना ना और कोई। चलो चलते हैं, मिलते हैं ले भाई आप आगे गाड़ी में मार्केट में लाल ही चश्मे यो लेकर आया मैं। ये क्या लेकर आया, गला वास्ते ठीक रहा। ये अभी हनी की टॉफियाँ, अरे 2 एनर्जी बार्स। इतनी बारी शॉपिंग करके आया मैं। खैर चलते हैं अब घर की ओर। वैसे अब गड्डी का कलर देखो कौन सा, बढ़िया लग रही है। खैर चलते हैं घर और मिलते हैं आगे जाकर। होप जाम ना लग रहा हो।
चलो चलते हैं। हाँ जी, क्या बोलती पब्लिक? मन तो लग रहा है जाम लग रहा है कि नहीं लग रहा? भाई साहब जाम में लग रहा हो, 6 बज गए उरी। शुक्र हो तो मैं काम पर टाइम पे निकले हैं, नहीं तो और लेट हो जाता। यार उस पंप पर तो तेरे अपन तेल के रेट देखे, इस पर देखा कितने हैं? इस पर भी सेम है, 1 पैसे का फर्क है, 2 रुपये 4 सेंट, 2 यूरो 4 सेंट एक क्षण में ना पेट्रोल। यार यार जो सी खांसी हुआ ना, यह ब्लो अदर का मतलब कि ये हमें हमें अंदर से परेशान कर देती है। चलो कोई ना, आज तो ले आया इसका रामबाण इलाज में टॉफियाँ। देख टॉफियाँ टॉफियाँ यार देखो, दुखी करती है ना मैं, ले वो रोज रात ना दुखी करा, सोन नहीं देंदी। भाई साहब पुलिस आ गई थी एकदम, चौक पकड़ी थी, मैंने तुरंत ही कैमरा नीचे कर लिया। नो तो तेज पड़े आप। ये दिखावे रेंज रोवर स्पोर्ट। खैर चलते हैं आप करके और धीरे धीरे। भाई साहब मैं देखा किसी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी चक्का लेके गड्डी वाले। यार खांसी हुआ यार। अरे भाई साहब सामान आया अपना पूरा 6 यूरो का, है कुछ भी नहीं, एक एक चीज 1 1 रुपये की। महंगाई बढ़ गई भाई साहब, महंगाई होगी नहीं तो कड़ा। यार 3 रुपये की आई है, दो चली सामान 1 1 रुपये की, पहले 50 50 सेंट की आया करती है, 50 पैसे की आया करती। तो मैंने बड़े ठीक लगे, राम ते कर राम राम करी ना मेरे ते, हाँ राम राम मित्र। खैर कैडी, गाड़ी का नाम देखो कैडी, कैंडी कैंडी नहीं है कैडी है कैडी, देख कैडी। ओ मैंने ध्यान ही नहीं दिया, उन्होंने मुड़ना था। चलो कोई दिक्कत नहीं, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है। चलते हैं, चलते क्या चल ही रहे हैं धीरे धीरे, जाम लग रहा और क्या था।